गुरुग्राम में एक बार फिर से रील के शौकीन युवाओं का एक वीडियो वायरल हुआ है। इस बार इन युवाओं की संख्या 2-4 नहीं बल्कि दर्जनों थी। लगभग 1.5 दर्जन गाड़ियों में सवार इन युवाओं ने न केवल सड़क जाम कर दी बल्कि वे तेज सायरन भी बजाते रहे, जिससे आसपास की सोसाइटी के निवासियों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ा। वीडियो ऊपरी द्वारका एक्सप्रेसवे पर शोभा सिटी सोसाइटी के पास का है। आप इस वायरल वीडियो में देख सकते हैं कि इनमें से कोई युवा कार की खिड़की पर बैठा हुआ है तो कोई सनरूफ से बाहर निकला हुआ है। वहीं कुछ युवा मोबाइल से वीडियो बना रहे हैं, साथ ही सायरन की तेज आवाज गूंज रही है। इस बीच गुरुग्राम पुलिस ने इस पूरे मामले को उचित कार्रवाई के लिए संबंधित अधिकारी को भेज दिया है।